ये पक्षी सांप को चोंच से नहीं, लात मारकर मारता है। ये है सेक्रेटरी बर्ड, एक ऐसा शिकारी जिसकी एक किक 2 मीटर लंबे जहरीले सांप को भी खत्म कर देती है। इसके पैरों में इतनी ताकत होती है कि हर बार इसके शरीर के वजन से भी कई गुना भारी पड़ता है। जैसे ही सांप जमीन पर हिलता है, ये बिना रुके लगातार किक मारता है और कुछ ही सेकंड में उसकी हड्डियां तोड़ देता है। ये पक्षी उड़ने में नहीं, पैरों से लड़ने में सबसे खतरनाक माना जाता है। ये लड़ता नहीं, सांपों को खत्म करता है।